हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग? यकीनन ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। सो गुड मॉर्निंग। अभी मैं उठा हूँ, उस वक्त 9 बज रहे हैं और मैं जा रहा हूँ नान चने का नाश्ता लेने। तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ फिर वहाँ का व्यू। तो मैंने अभी मुँह वगैरह धो लिया है, अभी मैं निकल रहा हूँ नान चने लेने के लिए। दिखाता हूँ फिर मैं आप लोगों को। यहाँ पर फेमस जो होता है, जैसे लाहौर में था नान चने फेमस हैं वहाँ के ना, तो यहाँ पर पंजाब में भी नान चने ही फेमस होते हैं। ये है, यहाँ तो सुबह नहीं हो रही, यहाँ तो दिन निकला हुआ है। देखें यहाँ काम कर रहे हैं लोग, क्योंकि हम लोग यहाँ पर लेट उठते हैं, 9 साढ़े 9 बज जाते हैं हम लोग को। बट यहाँ लोगों की फजर के बाद से सुबह हो जाती है। वहाँ हमारी नानी का घर है और वो जो नान चने की जो शॉप है वो थोड़ा सा आगे ही है, इसी लाइन में। ये आ गई शॉप ये रही अल मदीना नान शॉप, इस टाइप का नाम है इसका। यहाँ पर सुबह का नाश्ता, पाए वगैरह। अच्छा, पाए जो होते हैं वो बाहर के मुझसे खाए नहीं जाते, क्योंकि पता नहीं वो किस तरीके से वॉश होते हैं। तो यहाँ मैं आ गया हूँ। नहीं, मुझे वो चाहिए जिसमें वो हरा धनिया वगैरह होता है ना, अच्छे से स्पेशल बना देना। ये मैंने नान ले लिए, बन के नान मैं आपको घर पे जाके दिखाता हूँ। बाकी अब चने लूँगा मैं। नान चने लेके मैं आ गया हूँ। अब हम लोग नाश्ता करेंगे, फिर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ पूरा नान चने होते कैसे हैं यहाँ के। नान चने मैं बाहर से ले आया और चाय जो है वो घर में बन रही है। ये रे नान, ये देखें आप कितने खूबसूरत लग रहे हैं दिखने में, और ये टेस्ट में भी इतने ही मज़ेदार होते हैं। यहाँ बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। इसके ऊपर ये इन्होंने तिल लगाए हुए हैं और हरा धनिया। हाँ जी, तो अभी मैं अपनी कज़न के घर पर जा रहा हूँ, मामू के घर पर। उनकी शादी वहीं हुई है, तो उनको मैं लेने जा रहा हूँ। उनका मैसेज आया था अभी कि मुझे लेने आ जाओ आप। तो मैं अपनी कज़न के घर पे जा रहा हूँ। मैं आपको दिखाऊंगा अपने मामू का घर। हमारे यहाँ पर मामू रहते हैं, एक ही गली में 2-3 घर हैं, तो मैं दिखाता हूँ। ये है जी मेरे मामू की गली। यहाँ पर ये देखें कितने पुराने घर बने हुए। ये हिंदुओं के ज़माने का घर है, ये जो है ना, अक्सर काफ़ी यूट्यूब से वीडियो भी हैं। मेरे मैं और इसको लेने आया था। यहाँ देखो, हाय करो, बोलो हेलो, बोलो हेलो। बस कर क्या दिया ना। पहले जब मैं आया था तो क्या हुआ था? सो रहे थे खराटे मार के आप तो फिर आपको क्या हुआ था? मैं बैठी थी कि उठ जाए, लेकिन आप तो आप खराटे मारे जा रहे थे। तो आपका दिल नहीं लग रहा था? हाँ, आपने मुझे उठाया था? हाँ, कभी लाल मामू कितना खराटे मारोगे। ठीक ना? फिर आप अपने घर चली गई थी? हाँ, तो आपने घर जाके मम्मा को बताया था? हाँ, क्या कहा? लाल मामू सो रहे थे और खराटे मारे थे, उठने भी नहीं देते खराटे। मैं तो अब सोने जा रहा हूँ बस। नहीं और मगरिब पर उठूँगा अब मैं। मैं जिस दिन आया था उसके सेकंड डे आई थी और मैं सोता रहा, क्योंकि मैं बहुत थका हुआ था, लाहौर से आया था। तो ये बेचारी आई और मैं सो रहा था। इसने 2-3 बार मुझे उठाने के लिए ट्राई किया और मैं उठा ही नहीं। घर जाके बोला इसने कि मैं बोर होके आई हूँ। वीडियो बन रही है ना, आपको सब देख रहे हैं। बोलो हाय कर दो अब, बोलो हाय यूट्यूब फैमिली। और बिलाल बाबू की आदत हटवा लो, सो जाते हैं खराटे मार के जो भी है। मेरी तरह खराटे मार के सोती है। मैं तो खराटे नहीं लेता कभी भी। तो नहीं, मैं कभी जब मैं आई थी तो नकली बिल्की ले लेता ऐसे। मैं ले रहा था वाकई मैंने खराटे ली थी। आपने देखा था? हाँ। अच्छा, मुझे तो आज ऐसे पता कर चला। देते हल्के हल्के ऐसे। ये खराटे नहीं होती। हाँ, तुम फूफो बना दी जान। बेटा सो गया।
जा खराटे मारे आप क्या देख रही हो? कार्टून कार्टून। आपके फेवरेट कार्टून कौन सा? पापा चोट मुझे आज पहली बार पता चला कि मैं कराटे भी लेता हूँ। मुझे नहीं पता था कि मैं कराटे भी लेता हूँ। बाय द वे शी इज़ माई कज़न। मेरी कज़न की बेटी है ये। और ये है यहाँ के फेमस दही भल्ले। ये लोग यहाँ पर दही भल्ले कहते हैं, लाहौर वाले और पंजाब वाले हम लोग दही बड़े कहते हैं। और सीरियसली बहुत मज़ेदार हैं, दिल पसंद वगैरह आप सब कुछ भूल जाएंगे। तो ये मेरे ऑल टाइम फेवरेट रहे हैं हमेशा से। तो मैंने यहाँ आकर ये भी टेस्ट किया। और फिर मैं यहाँ पर गया था, मेरे नाना जो हैं यहाँ पर जॉब करते थे, कमेटी म्यूनसिपल कमेटी थी। अब ये कहीं और शिफ्ट हो गई है, तो मैंने सोचा कि मैं वहाँ का भी विज़िट करूँ जिस रूम में मेरे नाना हुआ करते थे आज से 25 साल पहले एटलीस्ट। तो मैं स्पेशली अपनी अम्मी के लिए आया था ताकि वो इस वीडियो के ज़रिए देख लें। तो यहाँ आकर मुझे अच्छा भी लगा था और अजीब भी लग रहा था कि मतलब अब इसका ये हाल हो गया। इस ऑफिस में मेरे नाना बैठा करते थे। खैर मैंने तो अपने नाना को नहीं देखा, लेकिन मुझे अलग सी एक फीलिंग सी, वो मैं आप लोगों से शायद डिस्क्राइब नहीं कर सकता। तो अम्मी दिस इज़ फॉर यू, ये वीडियो आपके लिए है। ये गार्ड वहाँ बैठे हुए थे, मैंने इनसे रिक्वेस्ट की तो इन्होंने मुझे परमिशन दी कि आप वीडियो बना लें। सो ये आप लोग देखें। अभी मैं यहाँ बैठा हूँ। ये जितनी भी दुकानें मेरे नाना की हैं, ये सारी जो 7 दुकानें हैं ना, ये सारी रेंट पर हैं। इसमें से एक ये जो है ये अब्दुल्ला हमदा लोगों की, इसमें गेम्स हैं, बाकी ये सारी रेंट पर दी। हैदर भाई यहाँ पर सब्ज़ी देते हैं, बड़ी साफ़ सुथरी। आधा किलो आलू, पत्ते मुझे ला दो ना कल। यहाँ ना इस तरीके से बिना पत्तों के शलगम मिलते हैं, शलजम, और मुझे पत्ते वाले शलजम पसंद है बहुत ज़्यादा। कल मंडी से नहीं मिल सकते? ये आप शुरू करो। ये लो बैठो, इधर बैठ जाओ। ठीक है, आप लोग भी आइएगा। ये नादिया मामी ने मुझे आज बुलाया स्पेशल। इनकी कोई डिश है खिचड़ी और शोरबा, उसको पंजाबी में शोरा कहते हैं। तो ये है ये मैं हूँ, ये मेरे दोस्त हैं, और यहाँ पार्टी हो रही है। अभी हम लोग जा रहे हैं, कहाँ पर जा रहे हैं? अल हनीफ बेकर। अल हनीफ बेकर। अभी हम क्यों जा रहे हैं ये आपको अब्दुल्ला बताएंगे। नो क्यों जा रहे हैं ये? क्या लेने? 3 शीरमा, नहीं, ब्रेड लेने भी तो जा रहे हैं। 3 ब्रेड लेने जा रहे हैं। हाँ। और 100 रुपए का केक रस। 100 रुपये। तो अभी हम लोग जा रहे हैं अल हनीफ बेकरी, यहाँ की कोई मशहूर बेकरी है। ये है व्यू, इनके साथ है इनकी सिस्टर मशाइम आप हाय करें। हाय हाय। और ये है व्यू रात का, ठंड हो रही है, सब पहने हुए हैं मफलर जैकेट। और ये है अल हनीफ बेकरी। 5 लेने हैं। ये शीरमाल इसको कहते हैं, हम लोग शीरमाल किस चीज़ को कहते हैं? तो बन को शीरमाल कह रहे हैं। अबे जाओ यार, तुम लोग हर चीज़ का नाम बिगाड़ते हो। और ये है यहाँ के फेमस
उस्मान के समोसे। आप लोगों को तो नहीं पता होगा, लेकिन ये यहाँ के बहुत फेमस समोसे हैं। हेलो जी, हेलो, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? और काफ़ी दिन हो गए थे आप लोगों से बात नहीं हुई थी, तो सोचा मैं थोड़ी देर आपसे बात कर लूँ। अभी मैं छत पर आया हुआ था, यहाँ पर सर्दी हो रही थी तो मैंने सोचा थोड़ी देर धूप में बैठ जाऊँ। तो अभी मैं नाश्ता वगैरह करके ऊपर आया हूँ। तो आप लोग सुनाएं, कैसे हैं? ठीक है? आप लोगों को मेरे व्लॉग कैसे लग रहे हैं? मैं आप लोगों के लिए इतनी एफ़र्ट कर रहा हूँ। अब ये तो ज़िम्मेदारी होती है कि मुझे सबको देखना भी होता है, सबसे मिलना होता है और सबको टाइम देना होता है, क्योंकि ज़ाहिर है रोज़ रोज़ आना नहीं होता, सालों में आना होता है। तो यहाँ पर सबको मैं टाइम देता हूँ और साथ साथ वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर रहा होता हूँ। तो कहीं कहीं मुझे काफ़ी ज़्यादा मुश्किल लग रहा होता है व्लॉगिंग करना, लेकिन मैं आप लोगों के लिए कर रहा होता हूँ। मैंने कहा था एक व्लॉग में कि मैं आप लोगों से बात करूँगा लाहौर के बारे में, रिव्यू के बारे में। तो लाहौर का रिव्यू मैं इस तरीके से देना चाहूँगा कि लाहौर मुझे बहुत अच्छा लगा। सफाई के लिहाज से, सफाई के लिहाज से लाहौर बहुत अच्छा है, क्योंकि वहाँ पर बहुत सफाई होती है। और दूसरा ये कि वहाँ के जो लोग हैं वो वहाँ के रूल्स फॉलो करते हैं, और वहाँ के रूल्स काफ़ी स्ट्रिक्ट हैं। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल हम लोग वहाँ बैठे, वो जो बस होती है मेट्रो बस में बैठे, तो वहाँ पर क्या था कि विदाउट वैक्सीनेशन कार्ड आपको अलाउ ही नहीं कर रहे थे वो लोग बैठना ना। तो मतलब जिसके पास वैक्सीनेशन कार्ड नहीं है वो बैठ ही नहीं सकता। मुझे नहीं लगता कि कराची में इस टाइप का कुछ रूल्स हैं, वहाँ मतलब चल जाता है ये सब ना। तो मुझे ये चीज़ उनकी बहुत अच्छी लगी। मैं भी वैक्सीनेशन कार्ड अपना लेना भूल गया था, होटल में मेरा वैक्सीनेशन कार्ड रह गया था। तो फिर वो तो इत्तेफाक से मेरे सेल फ़ोन में उसकी पिक्चर थी, तो मैंने उस पर दिखाकर खैर मुझे फिर उन्होंने बैठने दिया। तो मुझे सफाई के लिहाज से रूल्स फॉलो करते हैं वहाँ लोग। मतलब वहाँ के लोग ज़्यादा पान गुटके ये इस टाइप की चीज़ें नहीं खा रहे थे कि गंदी सड़कें हों। और जैसे शीशा वगैरह बहुत आम है कराची में और जगहों पे, वहाँ पर बिल्कुल नहीं था इस टाइप का, वहाँ ये चीज़ें आम नहीं थी। दूसरी बात, सफाई के लिहाज से मुझे अच्छा लगा लाहौर, लेकिन मुझे वहाँ का जो ट्रैफिक है, मतलब कि वहाँ के लोग गाड़ियाँ बहुत रफली ड्राइव करते हैं। जैसे कि रोड क्रॉस करना, हालांकि कराची में इससे ज़्यादा ट्रैफिक होता है, लेकिन वहाँ इतनी ज़्यादा वो नहीं होती। यहाँ पर यकीन करें कि रोड क्रॉस करना इतना मुश्किल हो जाता था वहाँ पर, बहुत ज़्यादा। और ना अक्सर तो ऐसा हुआ था हमारा एक्सीडेंट होते बचा है। वो जो ऑटो ड्राइवर हैं वो इतनी बुरी तरीके से ऑटो ड्राइव करते हैं। दूसरा ये कि वहाँ पर ना, जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल मुझे कहीं जाना है, यहाँ से 15 मिनट की ड्राइव का है, तो वो लोग क्या करते हैं कि उसी रास्ते को इतना घुमाते हैं और उस रास्ते को वो 15 मिनट से आधा या पौना घंटा बना देते हैं, और वो फिर उसका चार्ज कर लेते हैं 700, 800, 900। मतलब वहाँ के लोग इस चीज़ में इतना ज़्यादा लूटते हैं, एड्रेस गलत बताते हैं। तो मुझे इस लिहाज से बहुत ज़्यादा बुरा लगा। और बिला वजह के ना मतलब लूटते हैं, हर कोई वहाँ पर ऐसा लगता है लूटने के लिए बैठा हुआ है। जैसे कि फॉर एग्ज़ाम्पल हम लोग फर्स्ट डे जब वहाँ गए थे, मैंने आप लोगों को नाश्ते की क्लिप दिखाई थी। तो होटल में हम लोग वहाँ बैठे हुए थे, तो हम लोग लेट नाइट उतरे थे लाहौर में 4 बजे तक, 4 बज के आई थिंक पता नहीं कितने। तो हम लोग 5 बजे तक हम लोग एटलीस्ट सोए थे। तो हम लोग जब सो के उठे 11 बजे तक, तो अब्बास ने बोला हम लोग बाहर नाश्ता करने चलेंगे, लेकिन मुझे इतनी ज़्यादा भूख लग रही थी, मैंने कहा कि नहीं, मुझे ना आज होटल में नाश्ता करना। खैर फिर इंटरकॉम दिया हुआ था उन्होंने होटल की रूम में ना। मैंने आप लोगों को होटल की रूम जो वीडियो वो इसलिए नहीं दिखाई क्योंकि इतनी ज़्यादा लाइट स्लो थी। बहुत मैंने कोशिश की थी 2-3 बार बनाने की, लेकिन नहीं हो सकी थी क्योंकि नज़र ही नहीं आता कुछ आप लोगों को। खैर हम लोगों ने जब नाश्ता मंगवाया तो वो यकीन करें मैंने 2 नान मंगवाए थे, क्योंकि वहाँ भी नान और छोले चने फेमस होते हैं। और अब्बास ने आई थिंक एक पराठा मंगवाया होगा, और इतने से मतलब एक प्लेट में छोले थे, चने जिसे कहते हैं। तो उन्होंने पता है कितना बिल बनाया, और शायद कप चाय थी, वो मैं मना कर रहा था। तो मैंने कहा क्योंकि मुझे हर किसी की चाय पसंद नहीं आती, मुझे ज़्यादा दूध पसंद नहीं है, चाय में कम दूध हो और शुगर थोड़ी कम हो और पत्ती थोड़ी ज़्यादा। तो खैर उन्होंने बोला हम आपको बनवा के दे देंगे। उन्होंने वो भी ले आए थे, इतनी सी चाय थी 1 कप की जितनी।
और उन्होंने 500 बिल बना दिया। मतलब इतना मुझे समझ नहीं आया। मैंने खैर उस दिन इतनी ज़्यादा बहस नहीं की। मतलब ये कि जैसे कि खाने के लिहाज से और ड्राइविंग के लिहाज से मुझे इतना अच्छा नहीं लगा। टेस्ट इतना कोई मज़े का नहीं है लाहौर के खाने का। मुझे कराची का खाना उससे ज़्यादा अच्छा लगा। दूसरी चीज़ ये हो गई कि ड्राइव, वहाँ लोग बिल्कुल भी अच्छी गाड़ी नहीं चलाते। हम लोग रोड भी क्रॉस कर रहे होते थे तो अक्सर ऐसा होता था हमारे बराबर में से 2-3 बार तो मैं बचा हूँ एक्सीडेंट होते होते। तो बाकी पता नहीं कौन लोग कहते हैं कि लाहौर लाहौर है, मुझे ऐसा कुछ नहीं लगा कि लाहौर लाहौर है, बल्कि कराची कराची है। कराची बहुत अच्छा है। लाहौर की कंपैरिजन अगर किया जाए तो कराची बेस्ट है। बस सफाई के लिहाज से हाँ लाहौर बहुत अच्छा है। और मुझे वहाँ की एक चीज़ मेट्रो बस बहुत अच्छी लगी। आई विश कि वो कराची में भी चल जाए और लोग उसको फॉलो करें। और हाँ, मेट्रो बस अगर थी वहाँ तो उसके अंदर भी बहुत सफाई थी। मतलब कोई गंदगी नहीं, कोई रैपर्स नहीं पड़े हुए थे और बहुत अच्छा था। मतलब रूल्स बहुत अच्छे फॉलो करते हैं वहाँ पर। वो जो उन्होंने स्टेशन बनाया हुआ था, जो स्टॉप होता है, वो भी इतना क्लीन बहुत ही अच्छा था। और जहाँ पर टिकट्स वगैरह ले रहे थे वो जगह भी बहुत क्लीन बहुत थी। तो ये था रिव्यू मेरा छोटा सा लाहौर के बारे में। तो दैट्स इट।